हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आज सुबह उठते ही आज की शुरुआत भक्ति कथा से होती है, जो कि हर किसी को सुनना चाहिए। तभी फटाफट से गाड़ी को पहुंचकर चिल्ली लाने के लिए निकल जाते हैं। रास्ता में जाहिर है थे कि मिल जाते हैं मेरा चाचा, उनसे थोड़ा बात कर आ जाते हैं चिकन सेंटर। चिकन सेंटर पहुंचे थे कि देखे दुकान बंद है आज। तभी देखे उधर से मेरा दोस्त आ गया, तो इससे कुछ देर बात करने के बाद राशन दुकान आ जाते हैं, क्योंकि मुझे एक पेट गठिया लेना था। तो गठिया लेके निकल जाते हैं घर के लिए। तो घर पहुंचते ही अपना बाड़ी आ जाते हैं। तभी देखते हैं कि मेरा भाई भी ब्रश कर रहा था। तभी हम भी ब्रश करके फ्रेश हो जाते हैं। फ्रेश होते ही अपना दुकान का तैयारी में लग जाते हैं। दुकान का तैयारी कर ही रहे थे कि मेरी भतीजी मुझे घर पहुंचाने बोलने लगी। तो इसको घर पहुंचाने के लिए निकल जाते हैं। फटाफट से इसको गाड़ी में बैठाकर इसको घर छोड़ने के लिए निकल जाते हैं। तो फाइनली इसको पहुंचा दिए। तो ऐसे ही मिनी ब्लॉग्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब।